हेलो दोस्तों, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि फ़िटर का फुल फॉर्म क्या होता है। जैसे फ़िटर का फुल फॉर्म अलग अलग प्रकार से बोला जाता है। जैसे फ़िटर का फुल फॉर्म फाउंडेशन ऑफ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग एंड टेक्नोलॉजी रिसोर्सेज, और एक और नाम से जाना जाता है एफ यानी फिटनेस यानी फिट, आई मीन्स इंटेलिजेंट तेज, टी मीन्स टैलेंट यानी प्रतिभाशाली, अगेन टी टारगेट, लत, ई इफिशिएंट कुशल, और आर रेगुलेटरी नियमितता। इस प्रकार से फुल फॉर्म होती है ऑन द बेसिस ऑफ फीटर।